अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज आपके लिए दो सिलाई मशीनें लेके आपका भैया आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ है। एक जोकी की अपर पैनल वाली सिलाई मशीन है, एक जोकी की टच पैनल वाली सिलाई मशीन है। दोनों मशीनों की प्राइस भी बताई जाएगी आपको और इनके अंदर क्या क्या फंक्शन है वो भी बताए जाएंगे। आपने वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है, लास्ट तक देखना है। चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ करें बेल को प्रेस, वीडियो को करें लाइक शेयर कमेंट। सबसे पहले नंबर पर जो सिलाई मशीन है ये जोकी की DDL 8700N सीरीज़ की मशीन है। ये अपर पैनल वाली सिलाई मशीन है। ये ऑटो कटर भी है, ऑटो रिवर्स भी है और इसके अंदर जो मशीन मोटर लगी हुई है सोलर पर भी चलती है, UPS पर भी और बिजली पर भी चलती है। ओरिजिनल कापर की इसके अंदर सर्वो मोटर लगी हुई है। इसके अंदर बहुत ही ज़बरदस्त से फंक्शन है। इसके अंदर कटर का फंक्शन मिल जाता है आपको, बार टेकिंग का फंक्शन मिल जाता है, रिवर्सिंग का फंक्शन मिल जाता है, स्पीड काम ज़्यादा करने वाला आपको फंक्शन मिल जाता है। कलर की 100% गारंटी है। और प्राइस की बात करें 36,000 मुकम्मल मशीन की प्राइस है। 36,000 की मुकम्मल मशीन मिलेगी, न्यू टेबल स्टैंड न्यू एसेसरी के साथ 36,000 की कंप्लीट मशीन मिलेगी। दूसरे नंबर पर जो मशीन है ये भी जोकी कंपनी की मशीन है। ऑटो कटर भी है, ऑटो रिवर्स भी है और फुट लिफ्टर है। टच पैनल वाली है, लेटेस्ट मॉडल की सिलाई मशीन है। फुट लिफ्टर D4 फंक्शन के साथ बिल्कुल ओरिजिनल कलर के अंदर, ओरिजिनल पेंट 10x10 कंडीशन के अंदर। बेड का कलर चेक कर सकते हैं, शीशे की तरह साफ़। डिस्प्ले इसका टच है। इसकी और भी वीडियो मैंने डाली हुई है यूट्यूब चैनल पर, आप जाके देख सकते हैं। इसके अंदर भी ओरिजिनल कापर की सर्वो मोटर लगी हुई है। प्राइस की बात करें इस मशीन की तो 70,000 मुकम्मल मशीन की प्राइस है। नया टेबल स्टैंड नई एसेसरी के साथ 70,000 की मुकम्मल मशीन मिलेगी। जिस प्यारे भाई को ये टच पैनल वाली मशीन चाहिए रब्ता कर सकता है। इसके अलावा जिस प्यारे भाई को अपर पैनल वाली सिलाई मशीन चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है। दोनों मशीनों की प्राइस भी बता दी है आपको, फंक्शन भी बता दिए हैं। जल्दी से रब्ता करें इससे पहले कि ये सेल आउट हो जाए और आप लेट हो जाए। और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें।